वरि वीन सी من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده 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 لا شريك له ولا ند له ولا مثيل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا ومرشدنا ومولانا وملجانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر ادفع بالتي هي أحسن السيئة وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر ويل لكل همزة لمزة صدق الله مولانا العظيم रसूलह नबील करीमिन शाहिदी व शाकिरिनहम्मदीन फिलस वाल बलदि मुहम्मदीन फिलबिलादीन फिलकबूर वसल अला जसद महमदिन बिलजसाद वही महमदिन बिलवा ग्रामज़ हाज़िर मेरे वाजबुल अहतराम बुजुर्गों और अज़ीज़ नौजवान साथियों मैंने आपके सामने कुरान मजीद फुरक़ान हमीद में से तीन मकाम से चंद आयत करीमा तिलावत की हैं रबुलजलाल से दुआ है कि वो ज़ात बज़ुर्गोतर मुझे इसकी रोशनी में सही सही कहने की और समझाने की तोफ़ी का ताफरमाए फिर अल्लाह रब्ल की ज़ात इस मुख्तसर वक़्त में जो कुछ कहा सुना जाए इस कहने सुनने को महज अपनी रजा के लिए अपनी बारगाह में क़बूल मंजूर फरमाए हम सबकी निजात और हिदायत का मगफरत का जरिया और सबब बनाए मेरी आज की मुख्तसर गुजारशात का मौजु और ताना जनी एप जोई ये ऊनवान है इसी से मुतालक चंद बातें अर्ज करनी है अल्लाह इज़्ज़त सही सही कहने की समझाने की समझने की अमल करने की तौफीक आता फरमाए दूसरे के पीठ पीछे ऐब और नक्स बयान करना इसको गीबत भी कहते हैं हुमासा भी कहते हैं और लुमाजा के माने हैं सामने आमने सामने किसी को बुरा भला कहना किसी को ताना देना अल्लाह पाक ने इसकी मुजम्मत बयान फरमाई और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इसकी मुजम्मत बयान फरमाई है हमारे घरों में फसादात और झगड़े की बुनियाद यही चीजें हैं अदम बर्दाश्त दूसरे की बात सुनकर फौरन कोशिश करना कि उसको मुंह दर मुंह ही जवाब दे दें यह बहुत ही बुरा अमल है और सख्त अमल है हदीशरी में आता है कि आप वसल्लम जब माज पर तशरीफ़ ले गए तो उस मौके पर अल्लाह पाक ने जनाब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कई सारी चीज़ों के मुशाह करवाए आपने बहुत सारी चीजें देखी उनमें आपने एक ये भी देखा कि कुछ लोग हैं जो अपने ही जिस्म का गोश्त काटते हैं और खाते हैं आप है वसल्लम ने निकाह मुबारक हजरत जबरा ई की तरफ फरमाई कि ये किन को दिखाया जा रहा है ये कौन लोग हैं जो अपने ही जिस्म का गोश्त काट रहे हैं और खा रहे हैं तो हजरत जिब्राईल ईल सलाम ने इरशाद फरमाया ये वो लोग हैं जो दूसरों को ताना देते हैं दूसरों को ताना देते हैं तो ये बहुत बुरा अमल है और सख्त अमल है और इसको बर्दाश्त कर लेना अल्लाह पाक ने इसको भी जिक्र फरमाया वाला मन साबारा गफरा इन नजालिकालमिन आजमिन ओमोर जिसने ऐसी चीजें सुनकर बर्दाश्त कर लिया सबर कर लिया माफ कर दिया इन आज़मिल उमूर फरमाए ये बहुत ही ऊंचे लोगों का काम है अजमत वाला काम है हजरत यूसुफ सलाम। जब एन तख्त पर हैं पे हैं और गल्ला तकसीम कर रहे हैं हजरत के भाई आए हजरत ने पहचान लिया वो नहीं पहचान सके हजरत ने अल्लाह ताला की मशीयत से इजाजत से अपने छोटे भाई हजरत बिन यमीन को अपने पास रोका और उसके लिए तदबीर इख्तियार की कुरान पाक में उसका जिक्र है तो जब हजरत ने उसको रोका तो हजरत के भाइयों ने हजरत के सामने ये कहा कि इसका बड़ा भाई यूसुफ था वो भी चोरी किया करता था उसने भी चोरी कर ली थी अब देखें कि दूसरे वतन में हैं दूसरी जगह पर हैं मदद के लिए आए हैं तामुल लेने के लिए आए हैं और हजरत जो है वो इख्तियारात रखते हैं इस पर सुन करके हजरत ने फरमाया कि अल्लाह ज्यादा जानते हैं जो आप बयान करते हैं इन इस मौके पर भी हजरत के ऊपर इस तरह का इल्जाम धरा और जब अल्लाह ताला की मशीयत हुई मामला खुल गया तो उस वक्त लर्ज रहे थे कांप रहे थे कि अब हमारे लिए क्या हुक्म होगा हमने तो अपनी तरफ से कोई कसर नहीं छोड़ी थी लेकिन अल्लाह पाक ने हजरत यूसफ सलाम अल्लाह के नबी थे अल्लाह के पैगंबर थे जलील कदर थे तो पैगंबराना शान के मुताबिक जवाब दिया ला तसरी बाई कुम्यों आज के दिन तुम्हारे ऊपर किसी किस्म की कोई मलामत नहीं पुरानी बातों में से किसी बात का कोई तस्करा नहीं सब माफ कर दिया सब माफ कर दिया तो यह अमल बहुत ऊंचा अमल है के दूसरे की बात को सुनकर बर्दाश्त कर लेना ताना ना देना ताना देना ऐपजोई करना यह अंदर की कमजोरी की बात है अंदर की कमजोरी की बात है हजरत जैनिदीन रहमत लाल एक शख्स हजरत को भरे बाजार में सख्त उस कहने लगा बुरा भला कहा न जाने क्या क्या कुछ कहा हजरत ने कोई जवाब नहीं दिया कोई जवाब नहीं दिया घर तशरीफ ले गए और घर जाकर एक बर्तन में उस वक्त द्रम होते थे चांदी के दीनार होते थे सोने के उस बर्तन को दिरहमों से भरा वो उस वक्त का सिक्का था दिरहमों से भरा और लेकर खुद उसके दरवाजे पर हाजिर हो गए अब उसने हजरत को देखा तो शर्मिंदा हो गया पानी पानी हो गया हजरत ने फरमाया कि भी आपने मुझ पर एहसान किया कि आपने मुझे मेहनत से की ही नेकियां मुझे दे दी अब मुझे शर्म आई कि मैं आपके एहसान का बदला ना दूं तो लिहाजा थोड़ा सा ये बदला है इसको कबूल फरमा लें किसी इंसान की आजमत का उसके अखलाक से पता चलता है कि कितना ऊंचा है रुपए पैसे से आदमी ऊंचा नहीं होता बड़े मनसब और ओहदे से आदमी ऊंचा नहीं होता बड़ी बिल्डिंग से बड़ी गाड़ी से आदमी ऊंचा नहीं होता बल्कि जरफ से और अंदर की सिफात और अखलाक से इंसान ऊंचा और आला होता है शाह इसमाइल शहीद अलैह शहजादों में से थे बादशाहों की औलाद में से थे और बहुत बड़े आलिम थे और बहुत पाए के आलिम थे अल्लाह पाक ने बेशुमार सिफात से नवाजा था सख्त धूप में गर्मी के जमाने में सख्त धूप में गर्मी के जमाने में तपते हुए फर्श पर नंगे पांव घंटा घंटा चलते थे किसी ने कहा कि हजरत ये क्या फरमाया मैं जिहाद की मशक कर रहा हूं अगर मुझे काफरों के पीछे और दुश्मन के पीछे नंगे पांव जाना पड़ा तो कोई मुश्किल ना हो बयान करके हुए बाहर तशरीफ ले गए लोगों में शोहरत थी दूर दूर से लोग बयान सुनने के लिए आए हजरत भी बाहर निकले जूता पहनकर जब बाहर निकले तो देखा कि एक साफ बड़े मियाँ यूं लगा कि जैसे दूर दराज से कुछ सफर करके आए हैं तो आकर के हजरत से ही पूछा कि वो मौली इस्माइल का वाज खत्म हो गया उनका बयान खत्म हो गया ने फरमाया जी तो उसने ठंडी सांस ली कहा कि मुझे तो पता नहीं था मैं तो दूर से आया था मेरे से बयान मिस हो गया ने फरमाया कि आप घबराएं नहीं परेशान ना हो उनका हाथ पकड़ा और मस्जिद में ले आए अभी बाहर ही निकले थे मस्जिद में ले आए सेहन में बिठा लिया और वो दो घंटे का बयान जो हजरत ने पहले किया था जिस अंदाज और जिस कैफियत से इतने बड़े मजमे के सामने किया था उसी अंदाज और उसी कैफियत से हजरत ने इस एक आदमी के सामने बयान किया कुछ लोग जिन्होंने के कानों में आवाज पहुंची करीब थे वो वापस लौटे और वो बैठ गए देखा कि हजरत ने वही बयान उसी अंदाज से किया तो किसी ने कह दिया कि हजरत आपने एक के लिए एक के लिए पूरा बयान दोहरा दिया तो यानी कोई बहुत बड़ा मजमा भी नहीं था हजरत ने बहुत ही खूबसूरत बात फरमाई हजरत ने फरमाया मेरा पहला बयान भी उस एक के लिए था मेरा दूसरा बयान भी इसे उस एक के लिए ना मेरा पहला बयान मजमे के लिए था ना मेरा दूसरा बयान मजमे के लिए है मैंने तो पहला बयान भी अल्लाह के लिए किया था और दूसरा बयान भी अल्लाह के लिए किया है सुनने वाला एक हो या हजारों हो ये कहना आसान है कहना आसान है बहुत मेहनत चाहिए बयान कर रहे थे शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्ल बहुत बड़ा मजमा और बहुत बड़ा जलसा बाद लोगों की फितरत में शरारत होती है बाज लोगों की फितरत में शरारत होती है शाम में डसना और बिच्छू में डसना उनका काम है डसना माहौल खराब करना तो किसी ने माहौल खराब करने के लिए खड़ा होकर कहा हजरत से हजरत मैंने सुना है कि आप हराम ज़्यादा हैं जरा दिल पे हाथ रखें एक आदमी बयान कर रहा है और हजारों लोग उसका बयान सुन रहे हैं और अकीदतमंद हैं मद्दा हैं मोहब्बत करने वाले हैं ताल्लुक वाले हैं और ऐसे में क्या बयात कर रहा है ये हजत ने फरमाया बड़े हौसले से बड़े तहमुल से हस्त ने फरमाया जब उसने ये बात कही हस्त ने उसकी तरफ मुकिया किया फरमाया मियाँ कि आपको गलत खबर मिली आपको गलत खबर मिली मेरे वालिद के निकाह के गवाह अब भी मौजूद हैं एक का नाम फला है एक का नाम फला हैं वहां मौजूद हैं जाके ताकी कर लें यह आसान बात नहीं है अब बयान खत्म होने के बाद हजरत के पांव में आके गिर गया कहा कि माफ कर दें अगर आपने माफ ना किया तो न जाने मेरा क्या असर होगा मैं सिखाया हुआ था सिखाया हुआ था आप सल्लल्लाहु वसल्लम यहूदी है मालदार है पैसों की कमी नहीं है आपने कर्ज ले लिया कर्ज ले दिए इस अभी कर्ज का वक्त आया नहीं आने ही वाला है या कहिए कि आ गया है तो आकर के मस्जिद में आप तशरीफ तो फरमाए शख्त सुस्त कहने लगा कि मुझे कर्ज दें आपने फरमाया कि अच्छा भी देते हैं जरा इंतजार कर इत्तेफाक से थे नहीं उस वक्त अब जहन में यह बात आती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर्ज यहूदी से ही क्यों लिया किसी मुसलमान से ले लेते लेकिन मुसलमान से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर्ज लेते तो मुसलमान तो दिलो जान से आप पर निछावर थे कोई भी आपको कर्ज नहीं हदिया देता हदिया देता और आप वसल्लम नहीं चाहते उससे कर्ज लिया और अल्लाह की मशीयत भी कुछ ऐसी थी उससे कर्ज ले लिया अब वो शख्स उस कहने लगा और कहने लगा कि मैं जाने नहीं दूंगा आपको यहां से जाने नहीं दूंगा आप सल्लल्लाहु अलैहि सल्ला सिहबा कराम रजवान अजमाइन उसको थोड़ा सा शख्स उस कहने लगे आपने फरमाया छोड़ दो कुछ ना कहो इसको हक हासिल है इसको हक हासिल है आप सल अल्ला ने शास मैं आपके पास बैठा हूं हदीशरी में आता है कि आपने उसके पास बैठे बैठे जोहर की नमाज भी वहीं पढ़ी घर घरनी तशरीफ असर की नमाज भी वहीं पढ़ी घर तशरीफी ले गए मगरब की नमाज भी वहीं पढ़ी घर तशरीफ में ले गई ईशा की नमाज भी वहीं पढ़ी घर तशरीफ तो नहीं गए फजर की नमाज भी यहीं उसके पास बैठे बैठे पढ़ी घर तश्रीफ तो नहीं गए फजर के बाद इंतजाम हुआ आपने उसके हवाले कर दिया उसने कहा कि मैं मुझे कलमा पढ़ाएं मैं मुसलमान हो रहा हूं और ये जो पैसे मैंने आपको कर्ज दिए थे ये मैं अल्लाह के रास्ते में सदका करता हूं मेरा मकसद खुदा ना खास्ता ऐसा नहीं था लेकिन मैंने अपनी किताबों में आपका अखलाक पढ़ा था आपका अखलाक पढ़ा था आपकी सिफात पढ़ी थी कि जो जिस कदर आपके साथ शिद्दत और सख्ती से पेश आएगा आप उसी कदर उसके साथ नरमी से पेश आएंगे मैंने आपकी तमाम सिफात अच्छे से देख ली बस यही एक चीज बाकी थी जिसको मैंने देख लिया अब आप कलमा पढ़ाएं और बहुत बड़ा साहेब इलम था मालदार था हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस मुबारक अखलाक की वजह से अल्लाह ने उसको इस्लाम की दौलत से माला मार फरमा दिया तो मेरे अजीजों हमारा दीन हमें यह कहते हैं कि बड़े होने का बड़े पन का मुजाहरा करें कि अगर किसी ने कुछ कह दिया है शख्स उस कह दिया है हौसले से काम ले हजरत इमाम जोहर के बाद मामूल है आराम करने का रात को लंबा वक्त अल्लाह की इबादत में और जोहर के बाद थोड़ा आराम करते आराम के लिए लेटे एक साहब आए आकर के दरवाजे पर दस्तक दी लेट गए व हजरत बाहिर तशरीफ लाए कहा कि मसला मालूम करना है फरमाइए क्या मसला मालूम करना कहा कि आपको देख के भूल गया याद था भूल गया फरमाया कोई बात नहीं वापस तशरीफ तो ले गए लेट गए चंद मिनट हुए लेटे फिर दरवाजे पर दस्तक हुई फिर वापस तशरीफ तो लाए वही साहब खड़े हैं ने फरमाया फरमाइए कहा मसला मालूम करने हस्त ने फरमाया फरमाइए कहा के बस याद था आपको देखा फौरन भूल गया सिन फरमा कोई बात तीसरी मरतबा फिर कहा बिल्कुल याद था अभी आपको देखा भूल गया चौथी मरतबा फिर दरवाजे पर दस्तक दी एक आदमी रात भर ड्यूटी की हो ना सोया हो हजरत का मामूल था बज दफा पूरी पूरी रात बल्कि अक्सर पूरी पूरी रात अल्लाह की इबादत और जोर के बाद आराम करना सुबह पढ़ना पढ़ाना जब चौथी मरतबा हजरत शिव लाए तो कहा मसला मालूम हज़रत फरमा फरमा ये वही आदमी है कहा जी मसला ये मालूम करना है कि इंसान का जो फजला है इंसान का जो फजला है गिलाजत है इसका जायका मीठा है या कड़वा है इसका जायका कैसा है अब दयानतदारी से बताएं कि एक आदमी आराम रात को आराम ना किया हो और जोहर के बाद आराम करने के लिए लेटा हो एक दफा दो दफा तीन दफा चौथी दफा ये बात पूछे तो उसको थप्पड़ चाहिए या कुछ और चाहिए कि इस मसले के बगैर तुम्हारा गुजारा नहीं तुम्हें कौन सी ऐसी मुसीबत पेश आ गई कि जो ये पूछ रहे हो हजरत ने फरमाया कि भाई जब तक ताजा हो तो उसका जायका मीठा होता है और जब सूख जाता है तो उसका जायका कड़वा हो जाता है इतने पर इतफा नहीं मजीद आगे कहने लगा आपने खाके देखा है आपने खाके देखे हज ने फरमाया सारी चीजें खा के पता नहीं चलती अल्लाह ने इंसान को अकल दी है मक्खी मीठी चीज पर बैठती है जब तक फजला ताजा होता है मक्खी बैठी रहती है जब सूख जाता है मक्खी बैठना छोड़ देती है इससे पता चला कि जब तक वो ताज़ा होता है उसका जायका ऐसा होता है और जब सूख जाता है तो ऐसा होता है तो माफी मांगने लगा कहा कि मुझे माफ कर दें मैं बस आपको देखने के लिए परखने के लिए आया था कि आपका नाम सुना है आपके कमालत हसने फरमाया कि भाई मैं तो एक आम इंसान हूं तो मेरे अजीजों हमारा दीन हमें यह बताता है वाली मनसबारा वफ़ारा इन नदालजमिल उमूर अगर किसी ने कोई ऐसी बात कह दी जो आपकी तबीयत के खिलाफ है आपको बुरी लग रही है थोड़ा सा हौसला कर थोड़ा सा दिल पे हाथ रखने कोई बात नहीं अगर मैं भी वही करने लग जाऊं जो इसने किए हैं तो फिर मेरे में और इसमें क्या फर्क है अल्लाह ताला समझने की अमल करने की तोहफे का ताफर